एक छोटी बिल्ली थी जिसे दूध बहुत पसंद था। एक दिन उसे रसोई में दूध से भरा कटोरा दिखा। बिल्ली बोली, वाह, आज तो मजा आ जाएगा। वो धीरे धीरे पास गई, लेकिन कटोरी के पास गरम चूल्हा भी जल रहा था। बिल्ली ने सोचा, अगर जल्दी करूंगी तो जल सकती हूँ। इसलिए उसने इंतजार किया जब तक दूध ठंडा नहीं हो गया। फिर उसने मजे से दूध पिया और बोली, धैर्य से काम लो, तभी सुख मिलता है। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि धैर्य रखने से हमेशा अच्छा फल मिलता है।